सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आती है, सीने में जकड़न और तकलीफ महसूस होती है, वे वक्त खांसी चलती है, इन्हें सामान्य सर्दी खांसी समझकर नजरअंदाज ना करें क्योंकि ये अस्थमा के लक्षण हो सकते हैं। आज फिजिकल हेल्थ में जानेंगे भारत के 3.5 करोड़ मरीजों वाली अस्थमा बीमारी के बारे में, इसका अटैक होता क्या है, इसकी पहचान कैसे करें और किन लोगों में इसके होने की संभावना ज्यादा है। अस्थमा फेफड़ों की एक क्रॉनिक डिजीज है। इसमें फेफड़ों के एयरवेज में सूजन आ जाती है या फिर वो सिकुड़ जाते हैं, इनमें बलगम भर जाता है, सांस लेना कठिन हो जाती है। इससे फ्लेयर अप यानी अस्थमा अटैक आने की संभावना है। इसमें अस्थमा की समस्या बढ़ने लगती है, जैसे सांस लेने में परेशानी होती है, इंसान हांफने लगता है, उसके होंठ या नाखून नीले पीले पड़ने लगते हैं, बोलने में कठिनाई के साथ साथ उसे चक्कर आने भी लगता है। दुनिया के 13% अस्थमा के मामले केवल भारत में है। इनमें बच्चों से लेकर बड़े तक शामिल है।